ये द स्किन स्टोरी का एडवांस मॉइस्चराइजिंग क्रीम है। ये आपको उन लोगों को रेकमेंड करना है जिनका स्किन टाइप नॉर्मल ड्राई के साथ साथ जिनकी स्किन बहुत ही टायर्ड है। ये क्रीम लॉन्ग लास्टिंग नरिशमेंट प्रोवाइड करने में हेल्प करता है और उसके साथ साथ डलनेस को भी कम करता है। इसमें जो मेन इंग्रेडिएंट्स है वो है प्रीबायोटिक्स और प्रोबायोटिक्स कॉम्प्लेक्स जो स्किन के बैरियर को रिस्टोर करने में हेल्प करते हैं। ये एक बहुत ही नाइस क्रीमी बेस्ड फार्मूला है जो कि डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड सेफ है और ये ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम आपकी स्किन को रेडिएंट बनाता है और एक यूथफुल लुकिंग स्किन देता है।